નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં આપની મુલાકાત કરી આવે છે વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે અને તેમની સાથે વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. આજે અમારી સાથે જે અતિથિ કાર્યક્રમમાં હાજર છે, ગેસ્ટ ઓફ ધ ડે તરીકે ગીત શેઠીજી. ગીતજી, આપકા સ્વાગત હે કાર્યક્રમમાં. ગીતજી, સબસે પહેલે તો એક ઇતિહાસ, ક્યોંકિ માઇકલ ફરેરા કો હરાના કન્ટિન્યુ, જબ ભી દેખો માઇકલ ફરેરા હિન્દુસ્તાન મેં ચેમ્પિયન, વિશ્વ કી ચેમ્પિયનશિપ, વર્લ્ડ ચેમ્પિયનશિપ મેં ભી જાતે તો માઇકલ ફરેરા. માઇકલ ફરેરા કો હરાને કે બાદ હી ગીત શેઠી કો એક રેકગ્નાઇઝેશન મિલા. ઉસસે પહેલે કી બાત કરતે, કહાં સે યે શુરુઆત હુઈ હાથ મેં સ્ટિક ઓર બોર્ડ પે બોલ્સ કી? મેં જબ સ્કૂલ મેં થા તો હર સ્પોર્ટ ખેલતા થા, બેડમિન્ટન, ટેબલ ટેનિસ, ક્રિકેટ, સ્વિમિંગ. જબ 13 સાલ કા થા, 12 યા 13 સાલ કા થા, તો ક્લબ અહેમદાબાદ જિમખાના ક્લબ મેં જાતા થા સ્વિમિંગ કરને, તો તહાં વહાં બિલિયર્ડ ટેબલ ઓલવેઝ રહેતા થા, પરંતુ 18 એન્ડ બિલો કો એન્ટ્રી નહીં મિલતી થી, ઓર એક છોટી સી વિન્ડો થી, ઓર વો વિન્ડો કે થ્રુ મેં બહાર સે દેખતા થા, ઓર બહોત હી એક બહોત વિઝ્યુઅલી અપીલિંગ એક ગેમ લગતા થા મુજે. તો જબ 13 સાલ કા હુઆ મેં 1974 મેં, તો બિલિયર્ડ એન્ડ સ્નૂકર ફેડરેશન ઓફ ઇન્ડિયા ને એક સર્ક્યુલર ભેજા હર ક્લબ કો પૂરે દેશ મેં કે વી વોન્ટ ટુ હોલ્ડ અ જુનિયર નેશનલ ચેમ્પિયનશિપ, અગર જુનિયર નેશનલ ચેમ્પિયનશિપ કરની હૈ તો હમે જુનિયર પ્લેયર્સ કી જરૂરત હૈ, તો આપ અપની એજ લિમિટ રિક્વેસ્ટ કી ઉન્હોને કે એજ લિમિટ રિડ્યુસ કરીએ 12 સાલ તક. અહેમદાબાદ જિમખાના એક વન ઓફ ધ ફર્સ્ટ ક્લબ્સ ઇન ઇન્ડિયા જિન્હોને એજ લિમિટ રિડ્યુસ કી, ઓર મેં પહેલા 12 સાલ કા યા 13 સાલ કા ખિલાડી થા જિસને ક્યુ પકડી, ઓર જિસ દિન મેને વો ક્યુ પકડી ઉસ દિન કે બાદ મેને બાકી સબ સ્પોર્ટ બંધ કર દિયા. ઇતના ઇતના અપીલિંગ થા વો ગેમ મેરે લિયે, ઓર ઇતના મુજે ઇન્ટરેસ્ટ આ ગયા ફ્રોમ ડે વન. ઓર ઉસકે બાદ વિદિન વન યર એક જુનિયર સ્ટેટ ચેમ્પિયનશિપ હોઈ, વો મેને જીતી. ઉસકે બાદ એક સિનિયર ચેમ્પિયનશિપ હુઈ, ઉસમે અચ્છા પ્રદર્શન કિયા. ઓર 1976 મેં જબ મેં 15 સાલ કા થા, તો પહેલી બાર ફર્સ્ટ નેશનલ જુનિયર ચેમ્પિયનશિપ જો હુઈ તો વો મેને જીતી. 12 સાલ મેં જબ ક્યુ પકડા આપને, કહીં એસી તો સોચ નહીં થી કે અગર બાકી કોઈ ગેમ મેં જાયેંગે, કોઈ સ્પોર્ટ્સ મેં જાયેંગે, હો સકતા હૈ કે વહાં ટીમ પ્લેયર્સ બહોત હોંગે, સબકે બીચ મેં ફાઇટ હોગી, યહાં અકેલે ખેલના હૈ. ઓર ગુજરાત મેં યે ગેમ ઇતના પોપ્યુલર ભી નહીં થા, ઓર ઉસમે ગીત શેઠી, તો ઓબ્વિયસલી કહીં ના કહીં જહાં લગતા હૈ કે કોમ્પિટિશન બહોત કમ હોગી, સ્પીડીલી હમ ઇસમે ફાસ્ટ આગે બઢ પાએંગે, કે એસી ભી થોટ થી? જબ કોઈ ખિલાડી ખેલતા હૈ તો મેં માનતા હું, એટલીસ્ટ મેને જો મેરે વિચાર હૈ વો હૈ કે મેં ખેલતા હું અપને આપ કે લિયે ખેલતા હું. જબ મેને શરૂ કી ગેમ તો ના તો મુજે એક વર્લ્ડ ચેમ્પિયન બનને કી ઉમ્મીદ થી, ના આશા થી, ના તો એક ગોલ થા. મેં ખેલ રહા થા ક્યુંકિ ટેબલ થા, એક ક્યુ થી મેરે પાસ, ઓર ઓપર્ચ્યુનિટી થી, ઓર બસ ખેલના થા, જૈસે વોલીબોલ ખેલતા થા, જૈસે બેડમિન્ટન ખેલતા થા, કોઈ ગોલ નહીં થા. મુજે તો યે ભી નહીં પતા થા માઇકલ ફરેરા કોન હૈ ઉસ સમય. તો એક ઇનવર્ડ એક સેટિસ્ફેક્શન જો ગેમ દેતા હૈ, ઓર ઇસીલિયે લોગ ખેલતે હૈ, ઇસી વજહ સે મેં ખેલ રહા થા. તો યે વિચાર કે યે ટીમ સ્પોર્ટ નહીં હૈ, ઓર યે ઇન્ડિવિજ્યુઅલ સ્પોર્ટ હૈ, ઇસમે કોમ્પિટિશન નહીં હૈ, તો મેં આગે બઢ સકુંગા, યે મેરે ઝહેન મેં કભી આયા નહીં થા. આજ તક મેં યહી એક ફિલોસફી એક મેં માનતા હું કે આજ કે લિયે જીના હૈ, જ્યાદા ગોલ નહીં રખને હૈ. જ્યાદા ગોલ નહીં રખના હૈ, આજ કે લિયે જીના, ઇસલિયે આપને બુક ભી ખુદ કા લિખા જો સક્સેસ વર્સિસ જોય. બહોત સારી દિલ કી બાતે અંદર લિખી હૈ, બહોત સારે લોગોને ઇસકે સ્ટડી કરને કે બાદ ભી, રીડિંગ કે બાદ ભી બહોત સારે રિએક્શન્સ ભી દિયે હોંગે. મેં ઉસ બુક કે બારે મેં બાત કરૂંગા, લેકિન ઉસસે પહેલે 12 સાલ મેં ક્યું પકડા, ઉસસે પહેલે વાલી બાત કરે, ક્યોંકિ યે જો પૂરા કોન્સન્ટ્રેશન વાલી ગેમ હૈ, ઓર આપને ઉસ બુક મેં ભી લિખા હૈ કે જબ મેં ટેબલ કે પાસ રહેતા હું, મેં પૂરી દુનિયા ભૂલ જાતા હું, ફુલ્લી ઇન્વોલ્વમેન્ટ આ જાતા હૈ. ઇતના ઇન્વોલ્વમેન્ટ આને કે બાવજૂદ હી યે અચીવમેન્ટ મિલા હૈ. લેકિન શરારત કી બાત કરે, 12 સાલ કી ઉમ્ર, ઇતની મેચ્યોરિટી જલ્દી, કોઈ ઇન્જેક્શન તો એક્સ્ટ્રા લિયે નહીં હોંગે કે સડનલી ઇતની મેચ્યોરિટી આ ગઈ હોગી. શરારત કી બાત કરે,
गीत शेट्टी शरारत तो बहुत करते थे, जहाँ तक हमारे पास हाथ से हमें सुनने मिला है। हमारी बात भी हुई यहाँ आने से पहले कॉलेज के और स्कूल के बारे में। जरूर जरूर, शरारत बहुत करते थे स्कूल में, सेंट जेवियर्स लॉयला हॉल में थे, और हमारा ग्रुप बहुत एक कोहेसिव ग्रुप था। और टीचरों का मजाक करना, टीचरों को परेशान करना, साइकिल में जाना एयरपोर्ट से लॉयला हॉल 15 किलोमीटर, साइकिल में जाना, साइकिल में आना, तो उस जर्नी में भी शरारत थी। काका की टोपी निकाल देनी, तो चाइल्डहुड था, नॉर्मल चाइल्डहुड था, बहुत इंटरेस्टिंग चाइल्डहुड था। गीत शेट्टी को पनिशमेंट भी मिली थी? ऑफ कोर्स, अगर कोई स्टूडेंट शरारती होगा तो पनिशमेंट जरूर मिलेगी। और हमारे, मैं मानता हूं कि हमारे ग्रुप में सबको कभी ना कभी तो कुछ ना कुछ तो पनिशमेंट जरूर मिली होगी। बात सीधी आ जाते हैं आपकी चैंपियनशिप के बारे में। जब आप चैंपियन बने थे, मतलब पूरा आपने बोला कि मेरा कोई गोल नहीं था शायद, मतलब वो सोच के आप एंटर नहीं हुए थे इस फील्ड में, ये गेम को नहीं पकड़ा था। उसके बाद ग्रूमिंग, बहुत सारा बदलाव आ चुका गीत शेट्टी की खुद की लाइफ में, उनकी गेम में, क्या क्या बदलाव लाए उस चैंपियनशिप आपके जीवन में? जो वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती 1985 में, तो 1985 में, 83 में मैंने MBA पूरा किया। और जब मैं MBA कर रहा था तो मुझे एक महसूस हुआ कि 15 साल से जो मैं गेम खेल रहा हूँ, यही शायद मेरा जीने का मकसद है, यही शायद मेरा प्रोफेशन है। और मैंने उस समय डिसाइड कर लिया कि यही मैं करूँगा। 85 में मैंने माइकल फरेरा को सेमीफाइनल में हराया, और फिर बॉब मार्शल को फाइनल में हराया, और पहली बार 24 साल की उम्र में मैंने वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती। ज़रूर चेंज आया उसके बाद। पहली बार एक बिलियर्ड का मैच इंडिया में, इंटरनेशनल मैच, एक दूरदर्शन के द्वारा टेलीकास्ट हुआ, तो उसके थ्रू जो एक मीडिया का हाईलाइट होता है, थोड़ी फेम आती है, वो ज़रूर आई। थोड़ा पैसा आया, जो भी चीज़ आप अच्छी करेंगे, प्राइज मनीज हैं तो पैसा आया। काफ़ी ट्रिप्स बाहर के लगने लगे, क्योंकि मैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने लगा वर्ल्ड चैम्पियनशिप में, तो मेरा एक्सपोजर बढ़ा। और वन थिंग लेड टू अनदर, और एक ये ऐसी जर्नी है कि मैं ऐसे पॉइंट नहीं कर सका कि इस पॉइंट में मेरे को ये बदलाव आया, कि इस पॉइंट में ये बदलाव आया, पर ये लेकिन सब एक साथ में ही धीरे धीरे एक दूसरे के साथ रहते रहते बदलाव बहुत सारा। वहां से जो जर्नी शुरू हुई आज तक की बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। दर्शक मित्रों, समय था उसे विराम लो। विराम बाद फरी एक बार स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथिमा। बात करें आज आपने गीत शेट्टी साथे। ब्रेक से पहले बताया आपने कि एक चैंपियन बनने के बाद, चैंपियनशिप जीतने के बाद बहुत सारा बदलाव हुआ, लेकिन हर टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्मेंस, लेकिन एक प्लेयर ने बहुत परेशान किया है, मार्क रसेल। ज्यादा अगर देखा जाए तो गीत शेट्टी को डिफिट मिला है मार्क रसेल से, कहाँ कहाँ कमी रह जाती थी? माइक रसेल आज भी वर्ल्ड प्रोफेशनल चैंपियन है, और मैं आज की तारीख में रनर अप हूँ। 1990, वो मेरे से 6 साल छोटे हैं, 1992 में पहली बार मैंने वर्ल्ड प्रोफेशनल चैंपियनशिप जीती माइक रसेल को हरा के। और 1990 से 2000 तक, ये 10 साल के पीरियड में, 5 बार मैंने वर्ल्ड प्रोफेशनल टाइटल जीता, और हर 5 बार मैंने माइक रसेल को फाइनल में हराया। 2000 के बाद माइक रसेल ने मुझे 8 times out of 10 टूर्नामेंट्स में हराया है। वो बहुत आलीशान प्लेयर हैं। उनकी जो फाइटिंग इंस्टिंक्ट है, उनका जो कंसंट्रेशन है, और उनकी जो डेलिकेसी ऑफ टच है टॉप टेबल पे, बहुत बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं। और तो एक
जो राइवलरी है, माइक रसल और मेरी जो राइवलरी है टेबल के ऊपर जो राइवलरी है, वो मैं दो दो डेकेड्स में डिवाइड करता हूँ. डेकेड्स ऑफ 2000 तक और फिर 2000 के बाद तक. और 2000 तक मैंने डोमिनेट किया टेबल पर माइक रसल को, और 2000 के बाद लास्ट नौ सालों में उन्होंने डोमिनेट किया है. तो ये एक बहुत दिलचस्प राइवलरी है, क्योंकि ये एक लकीली गेम ऐसा है कि 20-30 साल तक दो प्लेयर खेल सकते हैं. और अभी भी मैं 4 दिन में लीड्स जा रहा हूँ, जहाँ पे वापस वर्ल्ड प्रोफेशनल चैंपियनशिप खेलने. वो डिफेंडिंग टकराव वही होगा, वही होगा. और बट इट्स अ वंडरफुल राइवलरी एंड आई हैव ग्रेट रिगार्ड फॉर द प्लेयर कॉल्ड माइक रसल. कंपैरिजन किया जाए गर्गित जी की हिंदुस्तान में इस गेम को जिस तरह से प्रमोट किया जाता है, बिकॉज सी अल्टीमेटली क्या है कि ये गेम के बारे में कहा जाता है, बहुत सारी गेम है उसमें से ये गेम स्पेशल क्लास के लिए है. डू यू फील दैट कि ये गेम को लोकली रिमोट एरियाज में भी भेजना चाहिए? डू यू फील दैट कि इसकी, क्योंकि एलिगेंसी जो है उसको रिजर्व रखना चाहते, एक ग्रुप है, एक आक्षेप भी होता है कि इसकी एलिगेंसी को रिजर्व रखने के लिए शायद आप जैसे टॉप प्लेयर्स कॉमन मैन तक इस गेम को नहीं ले जाते आप. इनफैक्ट हम सबको ये कॉमन मैन की तरफ ले जानी है, हम प्लेयर्स को, हम हमारी फेडरेशन को, हमारे गवर्नमेंट को, हम सबको ये कॉमन मैन की तरफ ले जानी है. और एक मिसकंसेप्शन है, ये मिसकंसेप्शन ऐसा है कि हम खेलते हैं बोटाई में और वेस्ट कोट और इंग्लिश क्लोथ्स में खेलते हैं. इसकी वजह से एक अपीयर होता है कि ये एक हाई क्लास गेम है जो कि बहुत इलीटिस्ट लोग खेलते हैं, और पूरा जो एनवायरनमेंट भी है बहुत इलीटिस्ट है, एयर कंडीशन रूम है और बहुत प्लश एनवायरनमेंट है. परंतु अगर हम अपना सिर्फ इंडिया का रिकॉर्ड देखें लास्ट 20 साल का कि लास्ट 40 साल का, उसमें से सिर्फ एक प्लेयर ऐसा है जो इलीटिस्ट फैमिली से आया है, और वो है माइकल फरेरा. मैं एकदम मिडिल क्लास फैमिली से आया हूँ. माय फादर वाज अ कम्युनिकेशन ऑफिसर इन द मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन. अशोक शैंडलिया जो कि वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं, वो रेलवेज में स्पोर्ट्स ऑफिसर हैं. देवेंद्र जोशी भारत पेट्रोलियम में स्पोर्ट्स ऑफिसर हैं. अरविंद सवूर आईटीआई में काम करते थे, उसके पहले रेलवेज में काम करते थे. यासिन मर्चेंट एक बिजनेस फैमिली से आए हैं जरूर. आलोक कुमार एक परंतु बाय एंड लार्ज ये गेम इवन भारत में खेला जा रहा है मिडिल क्लास फैमिलीज या अपर मिडिल क्लास फैमिलीज. हमारी ये एक बहुत अर्जेंट रिक्वायरमेंट है कि हम इस गेम को खोलें. क्या किसका सहकार चाहते हैं आप, किसका सपोर्ट चाहते हैं? क्या आप जो एक्स प्लेयर्स से या तो जो अभी रनिंग प्लेयर्स है करंट प्लेयर्स वो मिलके ये कर सकेंगे, या गवर्नमेंट की हेल्प मांग रहे हैं आप? और अगर मांग रहे हैं तो क्या डिमांड किया है? ये एक ऐसा चीज है कि इसको एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बनाना है, और ये 10 साल पहले एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बन रही थी. 10 साल पहले एक बूम आया था, हर जगह एक पूल सेंटर खुल रहे थे, पूल सेंटर में एक दो बिलियर्ड टेबल भी थे, और दिल्ली में अलोन 1500 पूल सेंटर्स खुले थे, अहमदाबाद में खुले थे, बॉम्बे, बैंगलोर, चेन्नई, छोटे छोटे मेरठ में खुले थे, छोटे छोटे जो जगह है मुजफ्फरनगर में खुले थे, और गेम बहुत पॉपुलर हो रहा था, जबरदस्त पॉपुलर हो रहा था. परंतु एक प्रॉब्लम आ गया, और वो प्रॉब्लम ये था कि कॉरपोरेशंस, इंडिविजुअल कॉरपोरेशंस और ने ये जो पूल सेंटर्स थे इनके ऊपर लाइसेंस फीस लगाना शुरू कर दिया. तो हर टेबल पे 5000 रुपये प्रति महीना अगर लाइसेंस फी लग गया तो वही उसका प्रॉफिट था, और वो गवर्नमेंट ले जा रही थी, पूरा बिजनेस ठप हो गया. कहीं आगे बात किया आपने जो अथॉरिटीज? हमने बहुत बात की, मैंने खुद आर्टिकल लिखे हैं, मैंने खुद रिप्रेजेंटेशंस करी हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट में कि इसको, क्योंकि कुछ भी कहें पूल, बिलियर्ड्स और स्नूकर एक एशियन गेम्स डिसिप्लिन है जिसमें हम एशियन गेम्स के मेडल ला रहे हैं, और एक एशियन गेम डिसिप्लिन को इतना टैक्स करना जबकि वो स्प्रेड हो रहा है, हम मानते हैं कि इसमें यू नो इट वॉज नॉट करेक्ट. एक जो गवर्नमेंट का एक कंप्लेंट थी वो थोड़ी वैलिडिटी थी कि इट वॉज बींग यूज एज अ गैम्बलिंग एरिया,
and certain places people were maybe using alcohol and drinking. परंतु अगर 10% जगह में अगर ये गैम्बलिंग हो, पूरा गेम क्यों सफर हो? पूरा गेम क्यों सफर हो? और गैम्बलिंग आज क्रिकेट में गैम्बलिंग नहीं होती क्या? एवरीबडी नोज क्रिकेट में गैम्बलिंग होती है. क्या हम बंद कर रहे हैं? गवर्नमेंट ने बोला है कि बंद कर दीजिए मैचेस. ऐसे नहीं होता है. तो यही मेरी एक इस वजह से 10 साल लास्ट 10 ईयर्स बूम हुआ था. आपने बताया इस तरह से गली गली में, हर एक सिटीज में, अच्छे अच्छे इलाकों में आपको दिखते थे पूल टेबल, पूल सेंटर्स. सवाल यह आता है कि अभी क्या करना चाहिए इस गेम को बढ़ावा देने के लिए? क्या करना चाहिए? इंडिविजुअल जो भी प्लेयर्स है वो क्या कर सकते हैं? गवर्नमेंट क्या कर सकती है? सब बात करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद. दर्शक मित्रों, फरीद इस समय था एक विराम. विराम बाद फरी एक और स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथिमा. बात कर रहा है आपने गीत शेट्टी साथ है. गीत जी, ब्रेक से पहले बताया कि क्या करना चाहिए इंडिविजुअल प्लेयर्स को, क्या करना चाहिए इस गेम को ज्यादा लोगों तक पहुंचे उसके लिए. गवर्नमेंट जो भी सिविक बॉडीज है, स्टेट लेवल की है, सेंट्रल लेवल की है, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है, क्या करना चाहिए उनको? ये दो भाग में मैं इसको आंसर को डिवाइड करूंगा. एक ग्रास रूट लेवल और दूसरा जो कम्पिटिटिव लेवल है और जो मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स कर रही है. ग्रास रूट लेवल में एक हमने एक बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव लिया था जो कि यशोधरा राजे सिंधिया जो तब स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे मध्य प्रदेश के, उन्होंने हम बिलियर्ड प्लेयर्स को बुलाया और बोला कि कैसे मैं मध्य प्रदेश में गेम को स्प्रेड कर सकती हूँ. और हमने कहा कि आप हर स्कूल में 3 टेबल लगा दीजिए. और उन्होंने एक एक्सरसाइज ली है जिसमें एटलीस्ट 10 या 15 स्कूल हैं भोपाल और इंदौर में, उधर 3 या 4 टेबल उन्होंने लगाए और बहुत जबरदस्त एक इंटरेस्ट आ गया है ग्रास रूट लेवल पे. तो मैं मानता हूं कि यूनिवर्सिटी लेवल और स्कूल लेवल, स्कूल मतलब 10वीं स्टैंडर्ड के बाद में अगर हम टेबल्स लगा सकें तो यही. हमने टेबल टेनिस कहाँ सीखी? हमने स्कूल में सीखी. हमने फुटबॉल और क्रिकेट कहाँ सीखी? स्कूल में सीखी. तो स्कूल में अगर हम इंट्रोड्यूस कर सकें तो ये एक ग्रास रूट लेवल में गेम थोड़ा पॉपुलर बन सकता है. आई बात कंपेटिटिव लेवल की, वर्ल्ड चैंपियनशिप लेवल की, जो हमारे प्लेयर्स हैं जिन्होंने काबिलियत पाली है, उधर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने ऑलरेडी बहुत अच्छा काम किया है. हमारी गेम आज एशियन गेम्स में एक मेडल स्पोर्ट है और ए कैटेगरी लिस्ट में आ गई है. स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री बहुत सपोर्ट दे रही है. जिस प्लेयर को ट्रेनिंग के लिए जाना है, जिस प्लेयर को एक्सपोजर के लिए जाना है, मनी इज नॉट अ प्रॉब्लम. तो मैं मानता हूं. दूसरा, इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स ज्यादा और ज्यादा. अभी एक वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई है हमारे देश में और जितना पब्लिसिटी और जितना अवेयरनेस बैडमिंटन के बारे में लास्ट 10-15-20 दिनों में हुआ है वो शायद लास्ट 4 सालों में नहीं हुआ. तो बड़े मेगा इवेंट्स, वर्ल्ड चैंपियनशिप लेवल के इवेंट्स अगर हम करें तो डेफिनेटली इस गेम को और यंगस्टर्स को इंस्पिरेशन मिलती है. वही बात आती है जो आपका दर्द आपने अपनी बुक में लिखा है, सक्सेस वर्सेस जॉय में. शायद यही हो रहा है इस टॉक शो में भी, हमारे इस टॉक शो में भी यही हो रहा है. आपने अपने लास्ट चैप्टर में लिखा हुआ है कि पीपल अराउंड मी दे आर टॉकिंग अबाउट माई सक्सेस, नॉट अबाउट माई जॉय. कहीं जॉय की बात कर ले आपकी लाइफ में. हैप्पीएस्ट मोमेंट कौन सी थी आपकी? हैप्पीएस्ट मोमेंट आई थिंक अगेन आर लिंक्ड टू टू, एक प्रोफेशनल लाइफ में, एक पर्सनल लाइफ में. पर्सनल लाइफ में द बर्थ ऑफ माय सन एंड डॉटर आई थिंक आर द मोस्ट इनक्रेडिबल मोमेंट्स. जैज एंड राग. प्रोफेशनल मोमेंट में मैं मानता हूँ कि मेरा फर्स्ट प्रोफेशनल वर्ल्ड टाइटल 92 में जब मैंने माइक रसल को मारा, तो वो एक ऐसा गेम मैंने खेला जो कि आज भी मुझे याद है और जो मतलब जिस एक पीक आता है प्लेयर का, एक जोन एक आता है प्लेयर का, वो मैंने अचीव किया था. किरण जी से मुलाकात जो हुई थी वो कौन सी, वो शरारती गीत शेट्टी वाली हुई थी या मैच्योर गीत शेट्टी वाली हुई थी? शरारत गीत सेठी वाली मुलाकात थी. ईयर था 1985 और किरण एक एनआईडी स्टूडेंट, एनआईडी में स्टूडेंट थी और वो अपनी एक फ्रेंड को
हेल्प कर रही थी, एक वो विजुअल वीडियो प्रोग्राम बना रहा था ऑन इंडियन स्पोर्ट, और शी न्यू माय कजिन हु वाज स्टेइंग विद मी एंड शी रिक्वेस्टेड हिम कि आप जरा गीत को बोलेंगे कि मेरे दोस्त को शूट करना है, तो वुड ही एग्री? तो आई सेड जरूर, और अहमदाबाद जिमखाना में मैंने बुलाया, वो आई उन अपने फ्रेंड के साथ वो वीडियो कैमरा वैमरा लेके, और मैंने देखा इनको और एक ट्रिक शॉट खेला मैंने लिटरली ट्रिक शॉट खेला उनको, टेबल में मैंने एक ट्रिक शॉट दिखाया और लाइफ में भी ट्रिक शॉट खेल दिया क्या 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 पसंद है आपको किरण जी को, गीत शेट्टी की कौन सी बात पसंद आती है? किरण को मेरे बारे में आई थिंक यही पसंद आता है कि मैं I am here as I am. मैं ज़्यादा रोल प्लेइंग नहीं करता अपने आप को, अगर मैं कुछ बोल रहा हूँ तो I mean that and you can take me at face value. I think that's what she liked. She liked the fact that I was not carried away with whatever I have done. So and I think she liked my honesty. That's what she said. आपको किरण जी की कौन सी बात पसंद नहीं है? पसंद नहीं है, किरण इज शी इज गॉट अ लिटिल हॉट टेम्पर एंड दैट इज द ओनली थिंग दैट आई फाइंड इज हर समथिंग विच परहैप्स इज हाउ यू मेक हर काम. कैसे उनको आप, क्योंकि मुझे मालूम है कि चाहे वर्ल्ड चैंपियन हो या कोई भी कॉमन हस्बैंड हो, काम करने उनको अपनी वाइफ को ठंडा करने के एक विशेष तरीके होते हैं सबके. गीत जी का कौन सा तरीका है? मुझे लगता है मेरे बहुत सारे व्यूअर्स को हेल्पफुल एनी हस्बैंड द तरीका इज द सेम, द वाइफ इज ऑलवेज राइट. सो किरण इज ऑलवेज राइट, डोंट वरी, यू आर राइट एब्सोल्युटली एंड इट विल बी ओके, इट वोंट हैपन अगेन एंड यू हैव टू पैसिफाई द थिंग एंड देन मूव ऑन. बट आई थिंक व्हाट हैपेंस इन एनी रिलेशनशिप, typically the relationship between two people, it is opposites, it is of opposites. अगर मैं पंखा चाहता हूँ तो वो पंखा नहीं चाहती, अगर मैं ठंडा पानी पीना चाहता हूँ तो वो गर्म पानी पीना चाहती है, तो ये normal मैंने देखा है. परंतु over a period of time ये या तो एक conflict बन जाता है, या अगर प्यार मोहब्बत हो तो ये जो दूसरे की गुड क्वालिटी रब ऑफ होती है और अपनी जो वीकनेसेस हैं वो स्लोली नीचे जाती हैं और जो गुड क्वालिटीज ऊपर आती हैं. तो मैं मानता हूं कि अगर एक आदमी काम है तो वो कामनेस जरूर रब ऑफ होगी, और अगर एक पर्सनालिटी बहुत वाइवेशियस है, बहुत बबली है, फुल ऑफ एनर्जी है, तो जो आदमी जो नॉर्मली खेल के सोना चाहेगा उसमें भी थोड़ा दिलचस्प आएगा लाइफ की तरफ, दूसरी चीजें करने की तरफ, और ये एक जर्नी है, एक पार्टनरशिप की जर्नी है. पॉलिटिशियन के बारे में क्या ख्याल है गीत शेट्टी का? मेरा एक्सपीरियंस पॉलिटिशियंस के साथ अच्छा नहीं रहा है. और मैं मानता हूं कि हमारे स्पेसिफिकली स्पोर्ट्स में पॉलिटिशियंस का इन्वॉल्वमेंट अच्छा नहीं है. प्लेयर्स काफ़ी लोग बोलते हैं जैसे व्हाई नॉट प्लेयर्स हु हैव अचीव समथिंग जॉइन पॉलिटिक्स एंड मेक अ चेंज. परंतु जिस आदमी ने अपनी पूरी जिंदगी एक ऐसे प्रोफेशन, ऐसी क्वालिटीज एनहेंस की हैं जो कि वो खेल में ज़्यादातर विच आर मोर दे इम्प्रूव द परफॉर्मेंस ऑन द फील्ड, they are completely opposite to the qualities what are required for politics. तो मैं मानता हूं कि players या sports persons अच्छे politicians नहीं बन सकते. और अभी political ambition और politics is what is politics? It is an exercise of power. It is relationship of powers with various people, officials against players, players against officials, citizens against officials. मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है जैसे मैंने बताया. बट आई ऑल्सो रियलाइज दैट दिस इज द रियालिटी ऑफ आर सोसाइटी एंड दिस इज द रियालिटी ऑफ एवरी सोसाइटी अक्रॉस अराउंड द वर्ल्ड.
people in power will do everything to remain in power. And that they do necessarily by crushing the dignity, crushing the aspirations and hopes of people below them. Okay, fine. At last, what is your short message to that young persons, those who want to involve in this game, particularly they want to participate, take interest in billiard or snooker? Play for yourself. First of all, figure out and find out that you really want to play this game. And play it for yourself. Do not play it for your father or for your mother or for your sister or for anybody. Play it for yourself because it gives you joy, because that's the only thing that you want to do. And once you figured this out, just keep playing. Thank you very much KG. वक्त बहुत कम है, यहां बात रोकनी पड़ेगी. दर्शक मित्रों, एक अलग सोफिस्टिकेटेड गेम ना, एक वर्ल्ड चैंपियन हमने बात करी थी प्रमाणे कि आ गेम में बोटाई ब्लेजर सूट साथे आवेला एटिकेट साथे रमाती आ गेम, परंतु आ गेम कॉमन मैन सुधी पहुंचे ते रीतना बधाज प्रयत्नों खुद पोते गिछेड्डी करे छे, तेमनो आखो ग्रुप करे छे, अने आशा पण राखे छे कि गवर्नमेंट द्वारा पण आ गेम ने प्रमोशन माटेना वधु ने वधु अलग अलग तक मळती जाय. नेक्स्ट टूर माटे आपने ऑल द बेस्ट. हमारी गुजरात न्यूज़ नी टीम तरफ थी, हमारे दर्शकों तरफ थी, दर्शक मित्रों फरी मळीशु नेक्स्ट एपिसोड में एक नवा अतिथि साथे. त्यां सुधी आप सब नमस्कार. थैंक यू वेरी मच अगेन. थैंक्स अ लॉट.